कोई तहरीक जो फ़िक्र पर नज़रिया पर और रिलीजस आइडियालॉजी पर बेस करती है उसको दो चैलेंज बड़े सख्त होते हैं एक ये कि जहां वो वसअत पैदा कर रही होती है इतदाल तोजुन पैदा कर रही होती है एट द सेम टाइम अगर तो एक इंस्टीट्यूशन हो तो अलग बात है मगर जब तहरीक हो जमात हो तो अपनी बका के लिए उसकी मुखालफतें होती हैं रुकावटें होती हैं उस पर अटैक्स होते हैं उसके वजूद को ख़त्म करने के लिए साजें होती हैं करेक्टर असेसिनेशन होता है उसके बारे में ग़लतफ़हमियों का तूफ़ान पैदा किया जाता है झूठ बोले जाते हैं वो कुछ कहा जाता है और फैलाया जाता है जो उसके करीब भी नहीं गुजरा होता उनके वहमो गमान में भी नहीं होता मगर उसको इतना फ़रो दिया जाता है मुख्तलिफ़राए से तो ये सारी स्ट्रगल्स होती हैं अब इन कैफियात में एक यह जरूरत भी तहरीकों की होती है कि अपने वजूद और बका की हिफाजत और अपने फरोग के लिए उनको कारकुन चाहिए होते हैं जो जानिसार हों डटे रहने वाले हों और कायम हों कुर्बानी भी दें तो कारकुनों को जानिसार और कुर्बानी देने वाला बनाना यह बहुत बड़ा अजीब चैलेंज होता है खतरे से खाली नहीं होता तो कई लोग फिर इस तरह करते हैं कि सिंगल पॉइंट एजेंडा पर अपने कारकुनों की ब्रेन वॉशिंग कर देते हैं सबसे आसान काम है हुरें दिखा दी शहादत का रुतबा दिखा दिया जन्नत दिखा दी दूसरे को काफिर बना दिया मुशरक बना दिया अपनी पूरी स्ट्रगल को मैदान बदर करके किसी को मश्रकी मक्का की सफ में खड़ा कर दिया किसी को जहाब कराम की सफ में ब्रेन वाशिंग करना सिंगल पॉइंट एजेंडे पर और उनके अंदर वफादारी को जानी सारी में बदल देना यह आसान होता है हमने जिंदगी में बहुत से लोगों को यह काम करते देखा है करते हैं दहशतगर्दों ने इसी हरबे को अपनाया है इसी को अपनाया मगर एक ऐसी तहरीक जो इंतहा पसंदी के खिलाफ जंग लड़ रही हो जो उस जहनों में पैदा कर रही हो तोन और इतदाद ला रही हो तो मॉडरेट विजन दे रही हो वो ब्रेन वाश भी नहीं कर सकती सिंगल पॉइंट एजेंडे पे भी नहीं काम कर सकती वो इस्लाम की कुलियत को उजागर कर रही है वो तेरी कुलयत को जुजइत को नहीं वह जुजइत से इस्लाम के तस्वर को निकाल के कुलियत की तरफ ला रही है तो ब्रेन वॉश नहीं कर सकती सिंगल पॉइंट एजेंडे पर नहीं ला सकती उसके लिए बड़ा चैलेंज होता है कि कारकुनों की जानिसारी भी बरकरार रखें और तबाजन और अतदाद और वसअत और मॉडरेट विजन भी बरकरार रखें मॉडरेट विजन से जानी सारी पैदा नहीं होती शख्सियत ही मॉडरेट हो जाती है तो अल्लाह रबत ने इतना करम किया इतना करम किया अलहमद ला कि मॉडरेट विजन को कभी भी कंप्रोमाइज नहीं किया इस पर वो बरकरार रखते हुए इसको सारी दुनिया इंसानियत में नुमाया तरीन हैसियत बनाने के बावजूद सिंगल पॉइंट एजेंडे पर ब्रेन वॉशिंग नहीं की जहनों में वसत रही हर एक को सुनने की गुंजाइश रही इख्तलाफ राय के लिए जगह रही इख्तलाफ राय का एहतराम रहा अलहमदल्ला तीन नस्लें जो इससे मुनसरिक रही हैं उन तक यह चीज उसी तरह बढ़ती रही दूसरा चैलेंज होता है जब आप रिलीजियस होते हैं तो पीसफुल रिलीजियस को एग्जिस्टेंस पीसफुल को एग्जिस्टेंस बड़ी मुश्किल होती है कि बाजत लोग अपने वजूद को अपने रेलिवेंस को अपनी अहमियत को अपनी कदो कामत को दूसरों के खिलाफ नफरत पैदा करके बरकरार रखते हैं अपनी हिफाजत करते हैं दूसरे के खिलाफ रंज और मलाल और गुस्से का माहौल पैदा करके इससे रेलिवेंस बढ़ता है यह हथियार होता है टूल होता है तो नफरत का बाजार गर्म करके अपनी कु्वत को या इंतहा पसंद बना के साथ रखना यह दूसरा ईजी होता है मगर पीसफुल को एग्जिस्टेंस हरेक का एतबार करना हरेक के वजूद को मानना और इख्तलाफ राम करना और उनके मजहब को मिलिया मेट करने का ख्याल न रखना हर एक को इज्जत देना और मिला के बैठाना ये जो कॉन्सेप्ट है ये तहरीक कुरान ने विदिन मुस्लिम उम्मा अपने इस्लाम के अंदर भी और बाहर के माशरों में गैर मुस्लिम तबकात के अंदर भी इसको फ़रोग दिया ये भी बहुत चैलेंज था अल्लाह इज़्ज़त ने मदद की